छोटी, इसके साथ बैटरी है 12 वोल्ट की है और ये इसके सारे फीचर यहाँ हैं। और आए हम इसे खोलते हैं और इसके साथ ड्रिल मशीन से सुराख करते हैं और पेस्ट करते हैं। ये ड्रिल मशीन के साथ एक बैटरी आई है और ये इसके चार्जर है, ये स्लो है, ये फास्ट चार्जर नहीं है। इसके साथ एक बीट आई है। आए हम इसके साथ लकड़ी में सुराख करते हैं। लगाते हैं इसके साथ और आप लोग पेज प्लस्टर सिखाते हैं। और ये दोबारा